गाइस खांसी कितनी भी पुरानी हो गाइस, खांसी कितनी भी पुरानी हो, जैसे खोखो की खांसी हो रही हो, लंबे समय से खांसी हो रही हो, अस्थमा की शिकायत हो, आँख से पानी आता हो, नाक से पानी आता हो, या किसी भी प्रकार की छींक आती हो, कफ एंड कोल्ड होता हो, खांसते खांसते गले में दर्द रहता हो, उस टाइम पे आपको एक टैबलेट लेनी है। एक टैबलेट का कॉम्बिनेशन आता है डॉक्सोफाइलिन, या सांस लेने में, सांस लेते वक्त जो है कि सांस फूलती हो, उसमें डॉक्सोफाइलिन और मोन्टेलुकास्ट का आपको कॉम्बिनेशन लेना होता है, जिसको वेंटीडॉक्स के नाम से आपको मार्केट में मिल जाती है। एक टैबलेट रात को सोते टाइम 2 से 3 दिन आप लोगे, जिससे कि खांसी की समस्या पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगी। खांसते खांसते जो सांस फूलने की समस्या है वो भी पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगी।